एक दिन मेरे अंदर छुपे शब्द सोच रहे थे, मैं हंसी रूप में लोगों को कैसे दिखूं। फौरन ही उन शब्दों को ख्याल आया कि कविता के लिए कविता लिखूं। आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं राघव गांधी अपना शौक कविताओं के रूप में आपके सामने रखने आया हूं। एक दिन मेरे अंदर छुपे शब्द सोच रहे थे मैं हसीन रूप में लोगों को कैसे दिखूं। एक दिन मेरे अंदर छुपे शब्द सोच रहे थे, मैं हंसी रूप में लोगों को कैसे दिखूं। फौरन ही उन शब्दों को ख्याल आया कि कविता के लिए कविता लिखूं। कविता कुछ यूं चलती है कि कविता चहुं ओर फैली एक सोच है। कविता चहुं ओर फैली एक सोच है। कविता एक खूबसूरत सा एहसास है। कविता चहुं ओर फैली एक सोच है। कविता एक खूबसूरत सा एहसास है। मन की बातें बयां न कर पाने से हार मानकर बैठे कवि के लिए कविता जीत का विश्वास है। कविता कोई शब्दों से बुना हुआ जाल नहीं, माफ कीजिएगा, कविता कोई शब्दों से बुना हुआ जाल नहीं, भावनाओं के धागों में शब्दों के मोतियों से गूंथी जाने वाली पवित्र माला है कविता। छंद, अलंकार, रस और श्रृंगार। छंद, अलंकार, रस और श्रृंगार जैसे अंगों का जिस्म है कविता। छंद, अलंकार, रस और श्रृंगार जैसे अंगों का जिस्म है कविता। कुछ कहे भिन्न भी भावनाएं व्यक्त करने का किस्म है कविता। छंद, अलंकार, रस और श्रृंगार जैसे अंगों का जिस्म है कविता। कुछ कहे भिन्न भी भावनाएं व्यक्त करने का एक किस्म है कविता। कभी प्रेम रस में डूबी, कभी वीर रस में चढ़ी। कभी प्रेम रस में डूबी, कभी वीर रस में चढ़ी। कभी हार कर झुकी। हर रस में जो सुकून दे जाए एक अनंत सी वो आस है कविता। अब यूं ही यह कविता लिखते लिखते मैंने सोचा किसी रस पर कविता लिखी जाए। तो रसों में मेरा सबसे पसंदीदा रस है श्रृंगार रस। तो ये कविता एक महिला के श्रृंगार के ऊपर है। महिला, लड़की, औरत, अब जो चाहे कह सकते हैं। इस कविता का शीर्षक है इश्क है। ये कविता कुछ यूं चलती है कि तेरी जुल्फों के बीच बिंदिया का झूलना, तेरी जुल्फों के बीच बिंदिया का झूलना, तेरी आंखों में काजल का बिखरना। तेरी जुल्फों के बीच बिंदिया का झूलना, तेरी आंखों में काजल का बिखरना, तेरे माथे पर बिंदी का सजना। आंख बंद करके देखने की कोशिश कीजिएगा ये तस्वीर। तेरी जुल्फों के बीच बिंदिया का झूलना, तेरी आंखों में काजल का बिखरना, तेरे माथे पर बिंदी का सजना, तेरे कानों पर झुमके का लटकना, तेरे होठों पर लाली का ठहरना, तेरे गले पर हार का चमकना, तेरी उंगली में अंगूठी का सरकना। तेरे गले पर हार का चमकना, तेरी उंगली में अंगूठी का सरकना, तेरी नाजुक कलाइयों पर चूड़ियों का खनकना, तेरी कमर को तेरी जुल्फों का रह रह कर छूना, तेरी कमर को तेरी जुल्फों का रह रह कर छूना, तेरे पैरों की पायल का मधुरता से छनकना। क्या है? इश्क है। तेरी जुल्फों के चंगुल से एक लट का निकलना, खुले बाल में जब लड़की घूमती है एक लट निकलती है। तेरे जुल्फों के चंगुल से एक लट का निकलना, उस लट का रह रहकर तेरे गालों को चूमना। तेरे जुल्फों के चंगुल से एक लट का निकलना, उस लट का रह रहकर तेरे गालों को चूमना। तेरी किताब इश्क जैसी आंखों का मुस्कुराना, तेरी किताब इश्क जैसी आंखों का मुस्कुराना, मुस्कुराती आंखों का नजाकत से झुकना। तेरे गुलाब की पंखुड़ियों जैसे होठों का हिलना, तेरे गुलाब की पंखुड़ियों जैसे होठों का हिलना, हिलते होठों में छुपी दिलकश मुस्कान का मिलना। क्या है? इश्क है। तेरी सूरत जैसे प्रकृति की लिखी हुई कोई नज्म, तेरी सूरत जैसे प्रकृति की लिखी हुई कोई नज्म, तेरी सीरत मानो खुदा की रहमत, तेरी हंसी फिजाओं में बिखरा इश्क, तेरी हंसी फिजाओं में बिखरा इश्क, तेरे अश्क मानो समंदर में बहता मोती, तेरी हंसी फिजाओं में बिखरा इश्क, तेरे अश्क मानो समंदर में बहता मोती। तुझे देख के लगता है इत्र की शीशी बेवजह इतराती है,
तुझे देख के लगता है इत्र की शीशी बेवजह इतराती है, क्योंकि तेरे ख्यालों की महक भी तो इश्क है। मौसम जब बारिश की बूंदों की धुन छेड़े, आज छेड़ रहा है। मौसम जब बारिश की बूंदों की धुन छेड़े, तेरा बाहर आकर उन बूंदों को सीने से लगाना, तेरा बाहर आकर उन बूंदों को सीने से लगाना। हवा का झोंका जब तेरी चुनरी को छू जाए, तेरा नज़ाकत से उस चुनरी को संभालना। आईने के सामने बैठकर, गौर फरमाइएगा, आईने के सामने बैठकर तेरा श्रृंगार करते हुए आईने को सजाना क्या है? इश्क है।